બદલાપુર મહારાષ્ટ્ર પછી હવે નાગપુર બાળકીને ખાવાનું ખરીદવાના બહા તેના શરીર ઉપરથી કેટલાક કપડા કાઢીને તેના ઉપર યૌ શોષણ કરવાનો પ્રયાસ કર્યો હતો તે રડતી રડતી ઘરે ગઈ અને તેની માતાને يعني अग्नि परीक्षा संभराव माता तने પોતાની સાથે પોલીસ સ્ટેશન લઈ ગઈ અને ફરિયાદ નોંધાવી છે જૂની પોલીસે ભારતીય ન્યાય સંહિતાની કલમ 74 75 351 ઈ સાથે પોસ્કોની કલમ 8 અને 10 હેઠળ કેસ છે અને આરોપી ધરપકડ કરી છે અને 8 વર્ષીય અને તેની બચ્ચી તેની સાથે તેની સીધી રિપોર્ટ हमारे जो डब्ल्यू पी एस इन्होंने दर्ज की थी और उन जिन जो कायदे में दिया है कि वह तकरार जो भी है वह महिला अधिकारी के समक्ष ली जाती है तो महिला अधिकारी ने वो तकरार लेकर फिर मुझे बताया दोबारा उसकी जांच की गई और उसके बाद पुलिस स्टेशन जिन्हें काम के यहाँ पर डी एन एस सेक्शन चौहत्तर पचहत्तर तीन सौ इक्यावन की और सह कलम आठ और दस पॉक्स के तहत गुना दाखिल हुआ यह छेड़खानी का मामला था और किसी भी तरह से यह लैंगिक अत्याचार का मामला नहीं है इसमें आरोपी को तुरंत अटक की गई और माननीय न्यायालय के समक्ष उसे पेश किया गया माननीय न्यायालय के द्वारा उसे अभी जेल में दाखिल किया गया है इसके तुरंत बाद बालिका को समिति के सामने पेश किया गया सी डब्ल्यू सी के समक्ष उनका स्टेटमेंट हुआ है और अभी आने वाले चंद समय में का और पूरा तपास करके कम से कम दिनों में आरोपी के खिलाफ चार्जशीट हम कोर्ट में दाखिल कर रहे हैं